कभी सोचा लोग सोते वक्त खर्राटे क्यों लेते हैं? दरअसल दोस्तों, जब हम इंसान सांस लेते हैं तो नॉर्मली हवा हमारे मुंह और नाक से होते हुए हमारे गले तक जाती है और फिर विंड पाइप से होते हुए हमारी छाती तक। तो देखो, जब हम दिन में जागे होते हैं तो हमारे मसल्स अच्छे से काम कर रहे होते हैं, परंतु जब हम सो जाते हैं तो ये मसल्स रिलैक्स हो जाते हैं। इसका मतलब हमारे गले के मसल भी रिलैक्स हो जाते हैं। इसका मतलब जहाँ से हवा जाती है वो भी सिकुड़ जाएगी और फिर होगा क्या, जब यहाँ पर हवा आएगी तो प्रेशर पड़ेगा, जिसके कारण रिलैक्स मसल भी वाइब्रेट होने लगेंगे और फिर गुड़ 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 की आवाज आएगी, जिसको हम खर्राटे बोलते हैं। क्या आपको खर्राटे आते हैं? कमेंट में जरूर बताना।